एक सवाल मुझे बहुत ज़्यादा सुनने को मिलता है कि बच्चों मतलब जो तोते होते हैं, ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स होते हैं, इनके अंडे नरम या इनके अंडे ख़राब क्यों हो रहे हैं, इसका रीज़न क्या है। तो इसका आज जवाब इंशाल्लाह मैं आपको कम्प्लीटली देने वाला हूँ। अच्छा देखो, अंडे ना यार अगर इस तरह के हैं सख्त, मतलब मैं आपको दिखा ही देता हूँ, ये ख़राब अंडे हैं तो इसलिए मैं आराम से आपको दिखा दूंगा, लेकिन छोड़ो यहीं से दिखा देता हूँ। ये देखो अंडा अगर इस तरह का कड़क है, बिल्कुल कड़क अंडा है तो वो बिल्कुल ठीक है। अब अंडे मोस्टली किस तरह के निकल रहे होते हैं, आप लोग अच्छी तरह बखूबी वाकिफ़ होंगे। अंडे बिल्कुल छिलके की तरह नरम निकलते हैं और मादियाँ जो है दो इशू में आती हैं, या तो उसका अंडा ले नहीं होता, एक बाइंडिंग हो जाती है, या जो उसके अंडे हैं वो फंस जाते हैं, या दूसरा जो होता है अंडे इतने नरम निकलते हैं कि उनके ऊपर कोई क्या कवर नहीं होता, उनकी जो झिल्ली होती है सिर्फ, जो अंडा बेकार होता है। तो इस चीज़ को सख्त करने के लिए कैल्शियम ब्लॉक यूज़ किया जाता है। और कैल्शियम ब्लॉक के बेनिफिट्स क्या आते हैं, थोड़ा सा मैंने आपको इसकी हिस्ट्री बता दी है। तो कैल्शियम ब्लॉक मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी पड़ा हुआ है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि इसके रीज़न मतलब फ़ायदे क्या क्या है। तो अभी जो मेरे पास कैल्शियम ब्लॉक है वो ये पड़ा हुआ है, बाकी भी मैंने रखा हुआ है, तो मैं आपको इसका फ़ायदा बता देता हूँ। खैर इसे समुद्री झाग भी कहते हैं। एक फ़िश है जिसका मुझे कैटल बॉन फ़िश आई थिंक उसको कहते हैं, उसका मतलब ये रीढ़ की हड्डी है, कैटल फिश कहते हैं, क्या कहते हैं, उसकी रीढ़ की हड्डी है। फुल मतलब कह सकते हैं कि फुली सोर्स है ये इनके लिए कैल्शियम की। आप इनको अंडे के छिलके और अंडे वगैरह जहाँ देते हो उसकी जगह अगर आप ये दो तो उसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो क्या करना है ये सिंपल मैं आपको बता देता हूँ कि आपने देखा होगा मेरी हर केज में आपको ये मिलेगा। तो आपने एक छोटी सी तादाद, इतना बड़ा एक पेयर के लिए बहुत ज़्यादा है, तो इतना बड़ा कभी भी नहीं देना। आपने क्या करना है कि ये देख रहे हैं इतना सा पीस इसमें से तोड़ के किसी तार के साथ लटका दिएगा। तार के साथ मैंने लटकाया नहीं है, इंशाल्लाह बहुत जल्दी लटका दूंगा, बट अगर आपके पास तार मौजूद नहीं है तो आप इस पीस को इस तरह लटका के रख सकते हैं। और अगर ये गंदा हो जाए तो छुरी से इसको ऊपर से साफ़ कर सकते हैं। ये चीज़ तोते नहीं खाते, इसकी जो नरम चीज़ होती है ये तोते बहुत शौक से खाते हैं। अब मैं आपको उसको जल्दी से फ़ायदे बता देता हूँ। इसके फ़ायदों में सबसे पहला फ़ायदा ये है कि तोतों की जो चोंच होती है वो बिल्कुल ठीक रहती है। आपने देखा होगा चोंच बढ़ जाती है तोतों की और वो आपको काटनी पड़ती है बाद में, लेकिन इसकी वजह से ये होता है तोते जब इसको खाते हैं, इसको घिसते हैं, तो इनकी चोंच जो है वो नुकीली और ज़्यादा हो जाती है और इनकी चोंच कभी भी बढ़ती नहीं है, जो इनकी आप कह सकते हैं जो चोंच है, सही है। और दूसरा रीज़न ये होता है कि ये खाने की वजह से जो मादियाँ कंटिन्यूसली अंडे दे रही होती हैं और जो मादियाँ अंडे बेकार दे रही होती हैं उनके अंडों में बहुत इफेक्ट आता है, क्योंकि कैल्शियम इनको पूरा मिल रहा होता है तो अंडे भी अच्छे दे रही होती हैं। कैल्शियम कम किस तरह होता है, अगर मादी कंटिन्यू ब्रीड आपके पास कर रही है या आपके पास मादी 2-3 दफ़ा ब्रीड कर चुकी है तो उसमें कैल्शियम की कमी हो सकती है, जिसकी वजह से उसके अंडे छोटे, उसके अंडे ख़राब निकल सकते हैं। तो कैल्शियम अगर आप उसको ये देंगे कैल्शियम ब्लॉक, तो फ़ायदा आपको ये होगा कि उसके अंडे कभी भी ख़राब नहीं निकलेंगे, उसकी जो सोर्स है उसको मिलता रहेगा और उसका कैल्शियम पूरा रहेगा। अब अगर इसके हम प्राइस पे जाए तो प्राइस मेरे ख्याल से 400 रुपये किलो के हिसाब से चल रहा है मेरे ख्याल से। मुझे मतलब मैंने काफ़ी टाइम पहले लिया था तो मुझे रेट नहीं पता, लेकिन आप ये 50 रुपये का लेके आ जाएं, आपकी कॉलोनी के लिए, तोतों के लिए इनफ होगा। तो आज तक की वीडियो मतलब आज की वीडियो यहीं तक। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। व्लॉग्स वाले चैनल का लिंक नीचे दिया हुआ है, अगर देखने का मूड है तो वो भी देख लो। अल्लाह हाफ़िज़।